Hello everyone, आज फर्स्ट प्रश्न होची which country recently become the first Arab nation to set the minimum age for social media use at 15 years. निकटरे केउं देश सोशल मीडिया व्यवहार पाई सर्वनिम्न बयस 15 वर्ष निर्धारण करी थिबा प्रथम आरब देश होईची उत्तर होईची UAE United Arab Emirates. Next question, World Day to combat desertification and drought is observed every year on which date? मरुभूमिकरण और खरा मुकाबिला पाई विश्व प्रति दिवस केउं तारिखरे पालन कराଯାए उत्तर होची 17 जून. नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हिच यूनिवर्सिटी सिक्योर्ड द फर्स्ट पोजीशन इन द QS वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2027? QS विश्वविद्यालय रैंक रे 2017 रे केउं विश्वविद्यालय प्रथम स्थान हासिल करिबो? उत्तर होची मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी MIT. नेक्स्ट क्वेश्चन, Amangor Tiger Reserve is located in which state? Amangor व्याघ्र उद्यान केउं राज्य अवस्थित? उत्तर होची उत्तर प्रदेश. नेक्स्ट क्वेश्चन, which Indian company secured 20th position in the World Intellectual Property Organization Patent Cooperation Treaty Ranking for 2025? 2025 मसीहारे विश्व बौद्धिक संपदा संगठन पेटेंट कोऑपरेशन ट्रिटी 20तम स्थान केउं भारतीय कंपनी हासिल करिथिला? उत्तर होची जियो प्लेटफॉर्म. नेक्स्ट क्वेश्चन, हाउ मेनी अग्नि भेज जेट पावर्ड कम्बिकेज ड्रोन्स वे रिसेंटली इंट्रोड्यूस्ड बाय द इंडियन आर्मी? भारतीय सेना द्वारा निकटरे केतोटी अग्नि भेज जेट चालित कमिशन ड्रोन अंतर्भुक्त करा जायथि? उत्तर होची 106टी. नेक्स्ट क्वेश्चन, ओडिशा रिसेंटली अप्रूव्ड इन्वेस्टमेंट प्रपोजल worth 76,612 crore across various sectors. Which new sector did the state enter through these approvals? ओडिशा निकटरे 76,612 कोटी टंकार विनियोग प्रस्ताव को अनुमोदन करछि. एही अनुमोदन माध्यम राज्य केउं नूतन क्षेत्र प्रवेश करिछि? उत्तर होछि लैब ग्रोन डायमंड सेक्टर. नेक्स्ट क्वेश्चन, दीप्ति शर्मा recently become the joint highest wicket for India in Women's Day International by equal whose record? उत्तर होछि नीतू डेविड. नेक्स्ट क्वेश्चन, who has been appointed as the new chairman कम मैनेजिंग डायरेक्टर ऑफ GIC री जनरल इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया? DIC रो नूतन अध्यक्ष परिचालन निर्देशक भाव काहाको नियुक्ति करा जायछि? उत्तर होछि हितेश जोशी. नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हिच स्टेट रिसेंटली हैड 66 स्कूल सिलेक्टेड अंडर द स्वच्छ एवं विद्यालय रिकग्नाइजेशन प्रोग्राम? स्वच्छ एवं विद्यालय स्वीकृति कार्यक्रम अधिवेशन रे 6टी विद्यालय केउं राज्य चयन करा जायछि? उत्तर होछि उत्तर प्रदेश. नेक्स्ट क्वेश्चन, अंडर द दिल्ली स्लम JJ क्लस्टर rehabilitation and relocation policy 2026 approximately how many families are expected benefit? उत्तर होछि